राम भाई सारे भाई है ना, स्वागत आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? खूब से राम भाई सर भाई है ना भाई, आज जो अपने लैंड में 17 नंबर टायर डाला देखेंगे। ये 17 नंबर टायर पड़े, इनकी प्लेट जो बीच वाली देखते हैं ओलैंड वाली, इनके नाकों में आज गया नहीं आओगी। और भाई कुछ काम दिखा नहीं, ये टायर दिखे मुझे टायर डाल रहा ट्रैक्टर में, क्योंकि थोड़ा तबीयत डाउन थी सुबह तक। दवाई दुई लेकर फिट हो ली, रोटी पानी खा लिया। 2-4 भाई आए थे, उनको थोड़ा हाई इंटरव्यू देना था तो उनकी वीडियो थोड़ी शूट करवाई, तो आज सारा टाइम निकल गया। तो पंखे नीचे लगा कर ट्रैक्टर ने 17 नंबर का टायर जो है डाल देंगे, 16 नंबर निकाल देंगे, थोड़ा अपग्रेड हो जाएगा। फिर 17 पर तो कुछ और अपग्रेड करेंगे, ऐसे ही करते रहेंगे। थोड़ी देर रुको और वीडियो एंजॉय करो और हम काम पर लग जाते हैं। निकालना भाई ट्रैक्टर को बाहर पहले, अब इसको लैंड ने इस साइड ले आऊंगा, जो डेर हटा दे साइड तक कुछ क्या रही कौन याद कर रहा। आराम था प्यार तो ले जा, प्यार था। चल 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 कुछ नहीं दिया सीखने का भाई, छोरा टाइम लग रहा है छोरा ना सीखने में। लो भाई अब एक बार नट बोल्ट खोल लेते हैं और फोन लगा दूं, क्योंकि हम 3 जने हैं, ज़्यादा जने हैं नहीं और ना कोई वीडियो बनाने वाला। स्टैंड पर लगा दूं फोन, ना टाइम लैप लगाना पड़ेगा भाई। लो भाई निकाल लिया टायर, और अब इसकी जो बीच वाली प्लेट है ये निकाल के अपने 17 नंबर टायर है इनमें डालनी, क्योंकि इनमें तो है जॉन डीयर की प्लेट और लगानी ओलैंड की प्लेट है। बस सही से घुमा ले, फिर तो मशीन कर देगी बाकी। ओलैंड की टूब मेरे वीरो। साइड बिजनेस है ये, अधिकार लगा इसमें का। हां चल इसके रुको रुको, मैं आगे बढ़ने से पहले तुम्हें बताता हूँ, और तुम जीत सकते न्यू ब्रांड मर्सिडीज और लिमोजिन। टेंशन मत लो, कोई गेमलिंग ऐप नहीं है। मैं बात कर रहा हूँ मोस्ट ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म बिनोमो के बारे में। यहाँ पे तुम सबके लाइव कॉन्टेस्ट रोगो फॉर्चून चल रहा है, और इसमें तुम जीत सकते हो ब्रांड न्यू मर्सिडीज और भी बहुत सारे प्राइज। आपको करना क्या है, मेरी तरह रजिस्टर करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। रजिस्टर करते ही तुम्हें डेमो अकाउंट में 10 लाख मिलेंगे, जिसे तुम बिना पैसे लगाए ट्रेडिंग करना सीख सकते हो। मेरी तरह डेमो अकाउंट से रियल अकाउंट में स्विच कर लेना। जैसे अब देखो मैं डेमो अकाउंट से रियल अकाउंट में स्विच कर रहा हूँ। यहाँ पे तुम्हें ग्राफ मिलेगा, तुम्हें प्रेडिक्ट करना है ग्राफ ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। जैसे मैंने जरा ट्रेड लगाया, मेरे को लगता है ग्राफ ऊपर जाएगा। चलो 5 सेकंड का वेट करते हैं। ओ यस, मेरा प्रेडिक्शन सही निकला। कुछ ही देर में मैंने 1000 को 1900 बदल लिया। और तुम लोग सोच रहे हो इसके विड्रॉल कैसे करना है। यहाँ पे विड्रॉल करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे बैंक, यूपीआई, पेटीएम। तुम लोग एक ही क्लिक में कैसे पैसे विड्रॉल कर सकते हो। तुम लोग मेरा प्रोमो कोड यूज करना मत भूलना ट्रैक्टर, जिससे तुम लोगों को मिलेगा डबल। अगर आप फर्स्ट डिपॉजिट पर 1000 रुपए डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा तुरंत 2000 रुपए। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो पहले से ही बिनोमो से जुड़े हुए हैं और बहुत सारे पैसे भी कमा रहे हैं। यहाँ आपके लिए मेरे साथ रोगो फॉर्चून में भाग लेने का मौका है। ऊपर ला ले आसू ये रह गया बस, लेकर गए भाई सारे खड़ा कर ले बड़ा टायर सारे लेकर गए। प्लेट लिखड़ी सी देखो ले काट ले, प्लेट काट ले नहीं ऊपर वाला नहीं पता नहीं
उल्टी ला देने जोर दिया नट काट दो पाला बरी ये क्या करके नट लिखना चोट मार का उसकी दो लिखड़ी राम थे कन्ने पंजे ले जा हाँ सुन तो अंदर उसकी ला पड़े उसमें थोड़ा क्यों कर देना हाँ थोड़ा इधर ठीक है क्या करना बंदार कोई ये बात नहीं Vale, पर ला दो और लगा लो ये यार इधर दे दे अरे वो है गया तो ये पानी थी वो दे किलो एक कॉपी नीचे पड़ी थी रो इतनी तो ये राज उसका लो भाई भाई टायर लगा लेगा भाई इसने चल रहा है किसका क्यों ये चौड़ा है इसका अच्छा चौड़ाई इसकी ज्यादा है उसकी भाई फटाफट काम चले रहा देख तीन वाली यार टायर में तीन वाली थोड़ा क्या मैं कितना फर्क है तो ऊंचा वो हो गया ये हो गया वो ऊंचा इस पे फिलहाल बाकी फिर लेवल पाने तो फिर देखेंगे इन्हें ठले इस पर सारे पहला पिछले जो नहीं आगे तो राड हटा दी नू कौन पढ़न दिन थे पकड़ ले दादा ये सारे खुल गए अगर आए चिंटू तो दो नहीं तारा काट लगा ये बाकी पकड़ लगा आसो बदले आसो काट ले नू मत करो यार गिर ज्ञान आयो उठन का भी नहीं धोनी घुमा ले तले तक घुमा यार बाद देखेंगे ना का जा ये देखो यहाँ पर तो बहुत तगड़ा सीध हो रहा भाई पानी अगले खेत में पानी मजा आ जाता भाई जब कल आ जाते तो माँ कने भी देखा मैंने कल भाई किचड़ जाता है खेत में और ट्रैक्टर को आया कि मन लेगा चाल मैं चल लूंगा मालिक ले गए चलो ने सुबह करते थे भाई ऐसे मेरे को तो होना नहीं ने सुबह भाई साउंड नहीं इतनी अच्छी आवाज थी मतलब कुछ भी किसी भी चीज की आवाज निकालते थे ऐसी ऐसी आवाज निकालने करते ये यार तेरी ट्रैक्टर बंद हो गया ले लो भाई कल क्या पता कल कहाँ बजाना पड़ जाए देखी जाओगी कपड़े गंदे होंगे सारे ट्रैक्टर गंदा होगा देखी जाओ चल दे जो चले पड़ा भाई 4x2 ये जाओ 4x2 ये भोरे भोर जाओगा बने भोरे भोरे लेके जाऊंगा पल्ला बूंडी चकरी नोड़े बोले घेर मार दूंगा टेंशन ना ले दो और लैंड आयो लड़के अब जो नहीं रहता तो फिर खेत ने मुंडा मार दूंगा सारे ने चलो चलते हैं देखी जाओगी जो होगा भलाई के लिए होगा आगे को ले आऊंगा थोड़ी आगे जाओ बैक ले ले आगे चल
चल हाँ चल लो भाई पूरी चक्री कटवा दी। देखो वो लैंड के ऊपर सारे में लग रहा कौन सा ट्रैक्टर है ये सारा मिट्टी में धस लिया। हाँ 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 हाँ। लो भाई ट्रैक में जा लिया और वाले ट्रैक पे देखो पूरा वेट है ट्रैक्टर का पेट लग के चल रहा। ट्रैक्टर का क्या हाल हो रहा है? चिंटू में चलने नहीं जा रहा। पीछे शीशा रह रहा और सारा दस रहा। शीशा रह रहा और सारा दस रहा। हाथ अपने कामयाब हाथ प्रेशर चल लेगा। लो भाई ट्रैक्टर का लग गया पेट। हाँ भाई पूरी तो भाई जा रहा। सीसी कर गया। भाई पता नहीं के मन मारी इसके बेरन के मन मारी भाई आंधे सारे को कटिया तैयार का घेर दिया भाई। 17 के टायर घालते पता नहीं के पावर रोहित में आई भाई के पावर ट्रैक्टर में आई। क्यों क्या हाल बना दिया भाई वन ट्रैक्टर का? मेरे घर के लिए हाल बनाओगे मेरा? पिच अच्छा लो भाई ट्रैक्टर चढ़ा दिया सांस। क्या इतना ही ट्रैक्टर में वजन इतना ही 11 में वजन हो रहा है। यो देख क्यों रहा जूते भी चप्पल भी ऊपर बैठे बैठे ना सीन भी हो लिया। यो क्या करवा दिया भाई सामने मेरा यो नीचे भाई चक्री दी करी चक्री नहीं यो है केर सारे खेत की स्थिति करती है। कौन कंप्यूटर उड़वाता है? कौन छोड़ कंप्यूटर उड़वाता है इसमें? अरे कौन ट्रैक्टर ना तो होता का? ले भाई प्यूमा ले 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 क्यों हो रहा प्यूमा का? गोबर मरे गोबरों को इसमें 11 में चल रहे। देखो भाई क्या हाल हो रहा। ये भाई चलते हैं फिलहाल क्योंकि मेरे पापा का आने का टाइम हो रहा है खेत में और अंधे वाली लड़ाई होगी। इनको होगा लड़ाई क्या होगी भाई? सुना होगा मैं तो क्या कहूँगा मेरे तो सुना होगा कितना करे के खेत का और के तेरे मन में आई क्यों खेत किसी किसी कर देते सारे की। तू तो बुलडोजर है तेरा क्या कहना?
पूरा देख के हाल कर दिया सर, लत्या कर सकल का। जूते भी सर्विस स्टेशन में धो जाएंगे। पावर से क्या है ट्रैक्टर में कुछ? पावर तो थी, टोचन किंग के टायर है यार ये। पहले से पावर का काम करवा रहा, टोचन किंग के टायर कर रहे, पैर से खेत पलट दिया सारा इसने। भाई पूरा कट गया है ट्रैक्टर। ऊपर लनू हो गया था, ऊपर लपी ऊपर आ गया था, यो नीचे चला गया था, इस खड्डे में आ गया ना। वो देख कितना झील बना रहे उड़ा। की करता मेरे वीरो अप मुंडा मुंडे ने कद्दू करते। मैं चलू भाई सर्विस स्टेशन पे लेगा। अब भाई इसको वॉशिंग करवा कर पकड़ा कर दूं, पता नहीं लगना चलता मना करे हो काम। क्यों मारे जूते हैं कोने पाटते लोकल कोने मजा ले रहा। तू तो पैर दरांग लिया ना, तेरा के बेरा क्या हुआ? आराम से उतार, कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल भाई आप ट्रैक्टर की हालत देख सकते हो कितनी बुरी हो चुकी है, नीचे से लेके ऊपर तक। और थोड़ी देर बाद इसको एंडरसन बॉय बना के फिर मिलते हैं। लाइट में पानी ना चल जाओ, थोड़ी दूर सीधा मारिए। लाइट में पानी ना चल जाओ, दूर तो मारिए, कहीं महंगी लाइट है। वाइपर के साथ मैं उतार रहा भाई ऊपर से, देखो क्या हो रहा। 5-10 मिनट में कर दिया काम। फोटो के ऊपर भी है, फोटो के ऊपर भी। वाइपर कौन चलता है? फोटो बिल्कुल अच्छे तरीके से इस तक हाथ तो उतर गया हाथ यार। देखो भी मिट्टी रही, ओए ले एक बार सीट में कहीं मिट्टी पड़ रही भाई। सारा धो लिया, डाक में मिट्टी बांट ली, सीढ़ियों खराब कर लिया, घना नुकसान कर लिया। और भी मिट्टी सारे में रहेगी भाई, गलत बांट दिया कीचड़ में, तो घना गलत। पहुंच गए जी घर पर। वो लांडी भूंडी रेल बना रहा कि भाई कभी मजा आ रहा ट्रैक्टर फोर लेगा ना। और का सब डब्बे ढंग चलता लड़का, क्योंकि अभी इससे हम काम नहीं करवाया, नहीं ओरिजिनल है। भूंडी रेल बनाया यार, एक टोचन किंग पे इतना मजा आ रहा है किसका। मान जमाना तो लो भाई बढ़िया धुआ भी लिया। ये देखो 4 घंटे ट्रैक्टर लगे धुआने में। ये देखो अगले कोई गलती नहीं है ना, हमारी गलती। हमने हम 2-3 जने हमने लग देख लिया, 2-3 जने अगले भी थे।
बार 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 देख ले ये देख ले। अब दोबारा घर पे धोना पड़ा भाई दिन में, इतनी गारा लग रही, देख लो। मजा आया भाई, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। अरे तुम ट्रैक्टर में जितनी रेस दो उतना कम लग गया है, और का स्टीयरिंग नहीं डोलता।